हेलो दोस्तों, आपके लिए आज मैं कुछ नया दिखाने वाला हूँ आप लोग को। कमेंट करके बताना कैसे लगा आपको। और आज मैं आपको प्रोग्रेस भी दिखाने वाला हूँ। प्लीज़ कमेंट और लाइक कीजिए पसंद आया तो। दोस्तों आज आपको मैं प्रोग्रेस दिखाने वाला हूँ मेरा बजीज बर्ड्स का। इसमें है दोस्तों, इसमें 3 बच्चे हैं। इसमें 3 बच्चे हैं दोस्तों। बाकी मटकों में चेक करते हैं। कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा। अंडे देने वाले हैं इसमें। तो ये अंडे पे है मादी, तो ये अंडे पे है। इसमें दोस्तों 2 बच्चे हैं। काफ़ी अच्छे कलर है, येलो और वाइट एंड ब्लैक है शायद से। तो दोस्तों इसमें 3 बच्चे हैं, देख सकते हो आप। येलो और 2 वाइट, काफ़ी खूबसूरत बच्चे हैं। और दोस्तों इसमें 1 2 3 4 बच्चे हैं। 3 येलो है, 1 वाइट है। हल्का सा व्यू आ रहा है, काफ़ी अच्छा कलर है ये। पूरा कलर निकलेगा तो आप लोग को बताता हूँ मैं। 3 अंडे तो बचे हुए हैं, देखते हैं अभी उसमें से बच्चे निकलते हैं क्या नहीं। आई थिंक अंडे ख़राब हो चुके हैं दोस्तों। इसमें कुछ भी नहीं है। और इसमें देख लेते हैं, ये कुछ नहीं है इसमें भी कुछ नहीं है इसमें दोस्तों। अंडे पे है, अंडे पे है, शायद से बच्चे नहीं है। बच्चे नहीं निकलेंगे तभी आप लोग को बताता हूँ मैं। और दोस्तों इसमें है 4 बच्चे हैं, देख सकते हो आप लोग। 4 बच्चे हैं दोस्तों। इसमें देखते हैं दोस्तों, इसमें 3 बच्चे हैं, देख सकते हो आप लोग। काफ़ी अच्छा साइज़ देखिए दोस्तों, साइज़ काफ़ी अच्छा है। और इसमें देखते हैं दोस्तों, इसमें 4 बच्चे हैं, 4। इनका येलो जो है क्रस्टर्ड में है, काफ़ी अच्छा कलर है कस्टर्ड में। कस्टर्ड बच्चा निकाला है। यहाँ पे चेक करते हैं।
यहाँ पे 3 बच्चे हैं। वाइट है, कौन सा कलर है पता नहीं, एक जो येलो है। इसमें चेक करते हैं, खाली है। और इसमें साइज दे सकते हो आप लोग, काफ़ी खूबसूरत कलर है। फिर लाइक करके बताइए कैसे लगा आपको। और दोस्तों आप लोग को जो बताने वाला हूँ मैं अभी, नया केज बनाया हूँ मैं, सेपरेट केज 60 पेयर लव बर्ड्स का, बजीज बर्ड्स का। देख सकते हो आप लोग, काम चल रहा है, अभी तक फाइनल नहीं हुआ है। जैसे कि 1 2 3 4 5 और ये लास्ट में 6 दोस्तों काम चल रहा है यहाँ पे 6, इस बाजू 6, और मैं आपको इस बाजू भी बता देता हूँ, दोनों तरफ से दरवाज़ा होंगे दोस्तों। यहाँ पे भी दरवाज़ा है, 1 2 3 4 5, और ये जो है लास्ट में 6। तो दोस्तों इसी तरीके से ऐसे बनते जाएगा स्टेप बाय स्टेप 5 फ्लोर। आप लोग को अगर बनाना होगा तो कमेंट कीजिए, साइज़ बताता हूँ आपको कितना खर्चा हुआ, क्या हुआ, और आगे कितना खर्चा होगा आप लोग को बताता हूँ दोस्तों। प्लीज़ कमेंट और लाइक कीजिए, आप लोग को कैसे लगा। और दोस्तों आपको प्रोग्रेस कैसा लगा कमेंट करके बोलिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, ताकि आप लोग नेक्स्ट वीडियो बनाऊं तो आप तक पहुंचे। सो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। लाइक कीजिए, बाय बाय, थैंक यू।